Welcome to all of you in this lecture of class 11th chapter motion in straight line. In this lecture today we will discuss about the equations of motion by calculus method. We will derive the equation of motion by calculus method. So today topic equations of motion. Okay, equations of motion we can say by calculus method. So we all know for uniform acceleration there are three equations of motion generally, and sometimes we say fourth equation of motion also, the distance covered by an object in nth second. And you have studied the equation of motion in class 9th also by graphical method or simple means algebraical method. In this lecture we will derive the equation of motion by calculus method, means integration method. Okay, so first equation of motion generally we know v equal to u plus at. Second equation of motion we know s equal to ut plus half at square, where s is the displacement covered by the object and u is the initial velocity, a is the t is the time, a is the uniform acceleration, and t is the time. Okay, and we know the third equation of motion, you know from class 9, that is v square minus u square equal to 2as, where v is the final velocity of the object, u is the initial velocity, and a is the acceleration, and s is the displacement covered. Okay, and here is the fourth equation of motion also. We just say generally the distance covered by the object in nth second. So we can say s nth equal to, this is u plus a by 2n minus 1. This is generally the fourth equation of motion. Okay, so we have to derive these equations of motion by calculus method, and we will derive one by one all these equations. Okay, now we will derive the first equation of motion. Okay, first equation of motion v equal to u plus at by calculus method. Okay, so for first equation of motion v equal to u plus at, we can say derivation by calculus method. Okay, so for it we will start from uniform acceleration or instantaneous acceleration. Generally, actually, what is acceleration? You know, acceleration is the change in velocity upon time interval, a equal to delta v upon delta t. But we know for any very small instant of time, we can write delta v upon delta t as dv upon dt. तो यहाँ पर मैं क्या कह रहा हूँ कि uniform acceleration को हम rate of change of velocity a equal to dv upon dt लिख सकते हैं. अब यहाँ से देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इसको dt को यहाँ multiply कर दीजिए dv, ऐसे तो dv ये लिखा मैंने equal to a dt, ये मैंने लिख दिया dv equal to a dt. okay, I can write. अब ये मान के मैं चल रहा हूँ कि कोई object, for any object एट टाइम टी इक्वल टू जीरो पर ऑब्जेक्ट की जो वेलोसिटी है, यानी कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है, यू, वेलोसिटी क्या है, यू. एंड दूसरा अगर हम कहते हैं एट टाइम टी, मैंने कह दिया एट टाइम टी इक्वल टू जीरो पर तो क्या है उसकी वेलोसिटी, यू है सपोज इनिशियल वेलोसिटी. एट टाइम टी पर, टी टाइम के बाद हमने देखा वेलोसिटी इक्वल टू वी, बट यहां पर ध्यान दीजिएगा जो एक्सेलरेशन होता है उसी का टाइम काउंट किया जाता है हमेशा, ध्यान दीजिएगा. टाइम जो काउंट होगा ये वही का टाइम काउंट होगा जब तक ऑब्जेक्ट पे फोर्स है, या फोर्स है इट मींस ऑब्जेक्ट पर एक्सेलरेशन है. ठीक है, तो टाइम हमेशा वो होता है द टाइम फॉर द एक्सेलरेशन ऑन द ऑब्जेक्ट. ओके, टाइम पीरियड ऑफ एक्सेलरेशन वी कैन से दिस टाइम टी. ओके, एंड देन टाइम टी इक्वल टू जीरो पर इनिशियल वेलोसिटी यू, और टाइम टी टाइम के बाद वेलोसिटी क्या हो गई, वी. तो हम जो ये इक्वेशन है, आप इसको इक्वेशन वन बना सकते हैं, हम इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं, इंटीग्रेटिंग इक्वेशन वन बोथ साइड्स. ओके, वन मीन्स बोथ साइड्स, सो इंटीग्रेटिंग इक्वेशन वन, इक्वेशन वन का इंटीग्रेशन कर दीजिए, तो इंटीग्रेशन ऑफ डी वी इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ
एडीटी, यस और नो? तो इंटीग्रेशन हमने लगाया, लेकिन हमने क्या माना यहां पर, यहां पर वेरिएबल है डीवी यानी कि वेलोसिटी, यहां ए कांस्टेंट है, कांस्टेंट एक्सेलरेशन, बिकॉज न्यूटन्स इक्वेशन ऑफ मोशन आर वैलिड ओनली फॉर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ओनली यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन जब होगा, कांस्टेंट एक्सेलरेशन होगा तभी इक्वेशन ऑफ मोशन वैलिड होगी। तो डीवी में अब हमें लिमिट सेट करनी पड़ेगी, इंटीग्रेशन में मैंने आपको पढ़ाया मैथमेटिकल टूल्स ऑफ इंटीग्रेशन, वही वीडियो भी ऑलरेडी अपलोडेड है यूट्यूब में, जिसको कंफ्यूजन है आप वहां से देख सकते हैं। तो डीवी इसकी मान लो इनिशियल वेलोसिटी है यू, लिमिट लग जाएगी इनिशियल वेलोसिटी यू टू फाइनल वेलोसिटी वी, यहां टाइम वेरी कर रहा है तो यहां लिमिट लग जाएगी जीरो, इनिशियल टाइम जीरो है और टाइम कितना चेंज हुआ टी, देखिए हमने लिमिट कैसे लगा रहे हैं, टाइम जीरो से टी तक चेंज हो रहा है तो वेलोसिटी यू से वी तक चेंज हो रही है। ओके, अब इसका इंटीग्रेशन कर दीजिए। देखिए डीवी का जो इंटीग्रेशन होगा, यहां पे मैं आपके लिए लिख दे रहा हूं, डीवी का इंटीग्रेशन हो जाएगा वी, जैसे एक्स का इंटीग्रेशन, डीएक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है एक्स, तो डीवी का इंटीग्रेशन हो गया वी, लिमिट लगा दीजिए इसमें यू टू वी, यू टू वी इसमें हमारी लिमिट लग जाएगी और यहां ए इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन होगा डी टी का ओनली जीरो टू टी, तो इसको भी मैं इस लाइन में ऐसे ले दे रहा हूं, लिमिट यू टू वी इक्वल टू ए, डी टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा टी, जैसे डी एक्स का इंटीग्रेशन एक्स, डी वी का इंटीग्रेशन वी, ऐसे डी टी का इंटीग्रेशन टी और इसमें लिमिट लगा दीजिए जीरो टू टी। ओके, सो अब हम इसमें आगे लिमिट लगाएं। ओके, तो इसमें देखिए मैंने आपको बताया है लिमिट लगाना, तो हाउ वी कैन अप्लाई लिमिट, फर्स्ट अबव दिस इज नोन एज लोअर लिमिट, दिस इज नोन एज अबव लिमिट, दिस इज नोन एज लोअर एंड अपर लिमिट, अपर लिमिट। ओके, सो फर्स्टली वी हैव टू राइट द वैल्यू ऑफ अपर लिमिट एंड देन माइनस साइन देन लोअर लिमिट। क्या मैं कह रहा हूं, देखिए इंटीग्रेशन में मैंने आपको बताया जो वैल्यू यहां पर होगी, ये एक्स भी हो सकता है, वी वाई कुछ भी हो सकता है, अगर हमें इसमें ये लिमिट लगानी है तो पहले हम इसकी जगह पर ये वाली वैल्यू रखेंगे, यहां पर पहले ही वी है तो इस वी की जगह पर ये वाला वी मैं लिख रहा हूं, ये आप समझिए अपर लिमिट मैंने लगा दी, माइनस साइन खुद से लगाना होता है, अब ये साइन आप हटा सकते हैं, माइनस लोअर लिमिट लगा दीजिए यानी कि वी की जगह पर यू लिख दीजिए, तो वी माइनस यू इक्वल टू ए ऐसी रहेगा, ऐसी टी में लिमिट लगाइए, तो टी में लिमिट अगर आप लगाएंगे तो क्या बन जाएगा, टी अपर लिमिट टी माइनस लोअर लिमिट जीरो। ओके, सो वी माइनस यू इक्वल टू ए, टी माइनस जीरो टी, सो वी माइनस यू इक्वल टू ए टी, और वी कैन से वी इक्वल टू यू प्लस ए टी, सो दिस इज द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन एंड वी हैव डिराइव्ड द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन बाय कैलकुलस मेथड सिंपली, सो वी कैन, यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट फॉर दिस वन एंड यू कैन राइट, यू हैव टू राइट दिस इन योर copy. Okay, then we will derive the second equation of motion. Okay, now we will derive the second equation of motion. Okay, so this was the derivation for first equation of motion by calculus method. Now second equation of motion. So what is second equation of motion? We all know this is s equal to ut plus half at square. We have to derive this formula by calculus method. So for this we know velocity v equal to, we can write velocity v equal to change in displacement upon time, rate of change of displacement is called velocity, and I can write this ds equal to v dt, yes or no, ds equal to v dt. But we have to find out the formula in terms of t. हमें जो formula निकालना है वो t के term में निकालना है, prove करना है. तो इसमें कहीं भी t है नहीं, t का term कहीं भी नहीं है. तो आप इसको equation में बना के हम क्या कर सकते हैं? From first equation of motion से क्या होता है? V equal to u plus at, तो ये वैल्यू हम यहां पर रख सकते हैं v की जगह पर. तो देखिए क्या हो जाएगा, ds इक्वल टू u प्लस at dt. ओके, ds इक्वल टू u प्लस at dt, वी कैन राइट इन दिस फॉर्म. और यहां पर आप ये मान के चलिएगा कि सपोज एट
टाइम टी इक्वल टू जीरो, मान लीजिए टाइम क्या है, टाइम इक्वल टू जीरो, अगर टी जीरो है तो जो डिस्टेंस कवर, डिस्प्लेसमेंट कवर एस कितना है, जीरो है, और एट टाइम इक्वल टू टी, मैंने कह दिया कि टी टाइम पर, एट टाइम टी जो आपका डिस्टेंस कवर्ड है एस इक्वल टू, हमने कह दिया कि एस है, यानी कि डिस्टेंस कर, या आप इसको ऐसे लिख दीजिए, टाइम टी इक्वल टू जीरो वी कैन से डिस्टेंस कवर्ड और डिस्प्लेसमेंट ओके इक्वल टू जीरो, एंड एट टाइम इक्वल टू टी डिस्टेंस कवर्ड, डिस्टेंस कवर्ड और वी कैन राइट इज डिस्प्लेसमेंट ऑल्सो ओके, जनरली डिस्प्लेसमेंट इज देयर, डिस्प्लेसमेंट इक्वल टू एस ओके, यू कैन से डिस्प्लेसमेंट, डिस्टेंस कवर्ड और डिस्प्लेसमेंट दिस इज एस, मीन्स टी इक्वल टू जीरो तो आपका डिस्प्लेसमेंट जीरो है या डिस्टेंस जीरो है, टाइम टी पर जो डिस्प्लेसमेंट है वो कितना है एस है, तो अब हम इसका इंटीग्रेशन कर देंगे ओके तो इंटीग्रेशन कर दीजिए, डी एस इक्वल टू यहां भी इंटीग्रेशन कर दीजिए यू प्लस ए टी dt, इक्वेशन टू बना दीजिए, इक्वेशन टू का हमने क्या कर दिया इंटीग्रेशन, कभी आप इसमें भी लगा सकते हैं डायरेक्ट नो प्रॉब्लम, तो हमने इसका इंटीग्रेशन किया ठीक। तो लिमिट क्या लगानी है टाइम के लिए, अगर यहां टाइम के अकॉर्डिंग इंटीग्रेशन हो रहा है तो टाइम जीरो से टी तक चेंज हो रहा है, तो डिस्प्लेसमेंट जीरो से कहां तक चेंज हो रहा है एस तक ओके, तो ds का अब यहां पर पहले इसको ओपन कर लीजिए, इसको मैंने ऐसे लिख दिया इंटीग्रेशन जीरो टू एस ds इक्वल टू, इस इंटीग्रेशन को ओपन कैसे कर सकते हैं, जीरो टू टी यू डी टी प्लस इंटीग्रेशन जीरो टू टी, ये बन जाएगा हमारा ए टी डी टी, यस और नो। नाउ डीएस का इंटीग्रेशन देखिए, जैसे डीएक्स का इंटीग्रेशन एक्स होता है ऐसे डीएस का इंटीग्रेशन क्या होता है हमारा एस, और इसमें लिमिट लगा दीजिए जीरो टू एस ओके, यहां यू कॉन्स्टेंट है इनिशियल वेलोसिटी तो u इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ dt 0 टू t ऐसे यहां पर a यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन कांस्टेंट, तो इसको इंटीग्रेशन से बाहर ले लीजिए a dt dt लिमिट 0 टू t ओके। सो यहां पर जो इंटीग्रेशन अब आप लिमिट लगाएंगे तो अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट दैट इज अपर लिमिट s माइनस लोअर लिमिट 0 इक्वल टू u, dt का इंटीग्रेशन करिए पहले dt का इंटीग्रेशन t और लिमिट लगा दीजिए 0 टू t, इंटीग्रेशन के बाद हमेशा लिमिट लगाएंगे प्लस a, ये तो ऐसे रहेगा t का t dt का इंटीग्रेशन। देखो इसको कैसे करेंगे, ये वाला फॉर्मूला दिमाग में रखिए, x की पावर n dx इक्वल टू क्या होता है x की पावर n प्लस 1 अपॉन n प्लस 1, तो x dx का क्या होगा, अगर x dx कहें तो इसका मतलब x की पावर 1 है, तो x की पावर n की जगह पर 1 है तो 1 प्लस 1 अपॉन 1 प्लस 1 यानी कि x स्क्वायर बाय 2, तो जैसे x dx का इंटीग्रेशन x स्क्वायर बाय 2 हो जाएगा, ऐसे ये मेथड से ऐसे ही t dt का जो इंटीग्रेशन हो जाएगा हमारा ये हो जाएगा t स्क्वायर बाय 2, तो t dt का इंटीग्रेशन यहां पर हो जाएगा t स्क्वायर बाय 2 एंड लिमिट 0 टू t ओके। नाउ apply the limits here also, here s minus 0 equal to s and u apply limit, when you will apply limit then t minus 0 okay, after applying limit n plus a same apply limit here in place of t, upper limit t square ही आ जाएगा upon 2 minus, अब t की जगह पर lower limit की value रखिए, कौन सी value 0, तो minus 0 का square upon 2 okay, तो ये क्या बनेगा देखिए यहां से s इक्वल टू यू टी माइनस जीरो दैट इज टी प्लस a, a ये बनेगा अंदर ब्रैकेट में बनेगा t स्क्वायर बाय 2, ये टर्म हो जाएगा जीरो a इंटू टी स्क्वायर बाय 2, तो a इंटू टी स्क्वायर बाय 2 को हम ऐसे भी लिख सकते हैं हाफ ए टी स्क्वायर, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं हाफ ए टी स्क्वायर, सो वी हैव प्रूव द सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन बाय कैलकुलस मेथड ओके तो हमने सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन को कैलकुलस मेथड से प्रूव कर लिया, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और फिर इसको नोट कीजिएगा ओके। नाउ आई थिंक यू हैव टेकन द स्क्रीनशॉट, अब हम इसके बाद डिराइव करेंगे थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन दैट इज वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल टू टू ए एस ओके। तो अब यहां पर देखिएगा
नाउ थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन. सो वी ऑल नो द थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, दैट इज वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल टू टू ए एस. ये हमारा थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन है. अब इसको डिराइव करने के लिए देखिएगा, देखिए मैं एक्सेलरेशन ए को मैं लिख सकता हूं ए इक्वल टू डी वी अपॉन डी टी. ओके, बट यू कैन चेक हियर दैट यहां पर क्या है, टी का टर्म नहीं है, टाइम का टर्म नहीं है इस इक्वेशन में. तो मुझे टाइम को यहां से रिमूव करना है, टाइम को डिस्प्लेस करना है. ओके, इन टर्म्स ऑफ एस हमें एस लाना है. तो देखिएगा कैसे, मैं क्या कर रहा हूं, a इक्वल टू डी वी अपॉन डी टी मैंने मल्टीप्लाई कर दिया ds से और डिवाइड भी कर दिया ds से. अब मैं क्या करूंगा, इसको थोड़ा सा रीअरेंज करूंगा. सो हाउ वी कैन अरेंज, a इक्वल टू डी वी अपॉन इस ds को मैंने यहां पर लिख दिया, ये ds को, और dt को मैं लिख रहा हूं ds के अपॉन में. सो a इक्वल टू डी वी अपॉन ds इंटू ds अपॉन dt. तो इससे मुझे क्या फायदा होना है, क्योंकि तो मुझे v के टर्म में इक्वेशन बनाना है. तो ये जो ds अपॉन dt आप देख रहे होंगे, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं वेलोसिटी v. सो a इक्वल टू मेरा बन जाएगा dv अपॉन ds इनटू v. यस और नो? अब आप इस ds को यहां मल्टीप्लाई कर दीजिए. अब इसको मैं बना दे रहा हूं a ds इक्वल टू v dv, a ds इक्वल टू v dv. अब इस इक्वेशन को हम इंटीग्रेट कर दें, तो हम इंटीग्रेशन करना है ए डी एस इक्वल टू वी डी वी का. ओके, वी और ये क्या है हमारे वेलोसिटी और इन टर्म्स ऑफ वी, वी डी वी, ये बन गया ए डी एस इक्वल टू वी डी वी. नाउ अप्लाइड द इंटीग्रेशन हियर. अब देखिए, मान लीजिए कि टाइम टी इक्वल टू जीरो पर, टी इक्वल टू जीरो पर क्या है आपका जो वेलोसिटी है, वेलोसिटी अगर हम कहें u है एंड डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस, ओके डिस्टेंस जो है आपका दैट इज जीरो है. और दूसरी बात, एट टाइम इक्वल टू t, t टाइम पर मान लीजिए हम मान रहे हैं जो वेलोसिटी आपका v है, इसको हम यहां पर डिस्प्लेसमेंट कह सकते हैं, क्योंकि हम वेलोसिटी का टर्म लिख रहे हैं. वेलोसिटी के साथ डिस्प्लेसमेंट इक्वल टू जीरो, वेलोसिटी वी. सो हियर डिस्प्लेसमेंट जो होगा, जनरली यहां पर डिस्प्लेसमेंट ही ये होता है, डिस्प्लेसमेंट इक्वल टू एस. डिस्प्लेसमेंट कितना है, एस है. तो देखिए अब यहां पर ये क्या बनेगा, यहां पर जो इंटीग्रेशन हो रहा है एस के टर्म में हो रहा है, एक्सेलरेशन कॉन्स्टेंट है, तो हमें इंटीग्रेशन की लिमिट सेट करनी है. डीएस एस कैसे वेरी हो रहा है, तो इंटीग्रेशन जीरो टू एस तक आपका डिस्प्लेसमेंट वेरी हो रहा है, इंटीग्रेशन ds, ये हो इंटीग्रेशन a ds, a इज ऑल्सो दियर a ds इक्वल टू, यहां कैसे लिमिट सेट होगी देखिए, u टू v जो वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, u से आ रहा है v तक v dv. ओके, अब हमें इसका इंटीग्रेशन सिंपल करना है. तो यहां तो a बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन होगा ds का 0 टू s, और यहां पर इंटीग्रेशन मैं लगा रहा हूं. तो जैसे हमने अभी इससे पहले वाली इक्वेशन में t dt का इंटीग्रेशन किया था t स्क्वायर बाय 2, ऐसे x dx का जैसे होता है x स्क्वायर बाय 2, तो आप उसी फॉर्मूले इंटीग्रेशन x n dx से x की पावर n प्लस 1 अपॉन n प्लस 1. तो मैंने आपको बताया था पहले भी कि x dx का क्या होगा, यहां पर x की पावर 1, तो x की पावर 1 प्लस 1 अपॉन 1 प्लस 1 दैट इज x स्क्वायर बाय 2. ऐसे v dv का क्या हो जाएगा, v की पावर 1 प्लस 1 अपॉन 1 प्लस 1 दैट इज v स्क्वायर बाय 2. तो इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा हमारा v स्क्वायर बाय 2. यहां मैंने राइट साइड में इंटीग्रेशन कर दिया है, तो हम लिमिट सेट कर देंगे. लिमिट क्या है, स्क्वायर ब्रैकेट का u टू v. अब लेफ्ट साइड इंटीग्रेशन करिए, a ds का इंटीग्रेशन हो जाएगा s, लिमिट लग जाएगी 0 टू s. ओके, राइट साइड भी मैं इसको अभी ऐसे ही उतार दे रहा हूं, v स्क्वायर बाय 2 u टू v. ओके, नाउ वी विल अप्लाई द लिमिट हियर. अब हम यहां पर लिमिट लगाएंगे, तो लिमिट अब यहां पर मैं आपको लिमिट लगा के शो कर रहा हूं. तो a यहां लिमिट लगाइए s, इसमें s अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट जीरो, तो यहां लिमिट लगाएगी a s माइनस जीरो इक्वल टू, यहां कैसे हम इसको लिख सकते हैं देखिए,
पहले अपर लिमिट वी स्क्वायर बाई टू ही रहेगा, वी स्क्वायर बाई टू माइनस लोअर लिमिट, अब वी की जगह पर यहां पर लोअर लिमिट जीरो नहीं है, यहां पर लोअर लिमिट क्या है यू, तो माइनस यू स्क्वायर बाई टू बन जाएगा, माइनस यू स्क्वायर अपॉन टू। तो यहां पर आप देखिए इसको ए इंटू एस माइनस जीरो ये बन जाएगा ए एस, और यहां क्या बनेगा देखिए वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर अपॉन टू, कैसे आप यहां पर एलसीएम टू ले सकते हैं, तो ये क्या बन जाएगा वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर अपॉन टू। अब आप इसको यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, तो टू ए एस इक्वल टू वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल टू टू ए एस। सो दिस इज द थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, एंड वी डिराइव द फॉर्मूला फॉर थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन बाई कैलकुलस मेथड। ओके, सो यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट फॉर दिस वन टिल द थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। ओके, सो इन दिस लेक्चर वी डिराइव द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन एंड थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन बाई कैलकुलस मेथड। इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट द फोर्थ इक्वेशन ऑफ मोशन इन जनरल। ओके, द डिस्टेंस कवर्ड बाय द ऑब्जेक्ट इन एनएथ सेकेंड, दैट इज एस एनएथ इक्वल टू यू प्लस ए बाई टू इन ब्रैकेट टू एन माइनस वन। वी विल डिराइव द इक्वेशन ऑफ मोशन बाय कैलकुलस मेथड ऑल्सो, दैट इक्वेशन ऑल्सो, एंड वी विल सॉल्व सम न्यूमेरिकल पोर्शन। सो दैट्स ऑल फॉर टूडेज लेक्चर। थैंक यू, थैंक यू सो मच।